क्योंकि मैं तुझसे 3 गुना बड़ा हूँ इसलिए। यहाँ भी तो भूखा मरता। और एक बात, जब तक कोई जहाज नहीं दिखता मुझे बिल्कुल तंग मत करना, समझ गया? ट्राई दिया कि नहीं? भुट्टे के पास बहुत सारा खाना है, अगर उसने मुझे नहीं दिया तो अब इसकी जान ले लूंगा। मैं खाना नहीं है, तुम लेना करते हो। तुमने अपना पैर खा लिया। तुमने खाना मुझे नहीं दिया। जान लड़की के लिए तुमने ऐसा क्यों किया?